हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। आप लोगों का फिर से स्वागत है गाइस। फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरा जो वीडियो है आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि सब लोग को पता चले ये जॉब के बारे में, ठीक है। एंड थैंक यू। तो गाइस, आप लोग के लिए मैं आज लेके आया हूँ, ये जॉब है समीर रिक्वायरमेंट 2017, ओके, 14 वैकेंसीज, सोसाइटी फॉर अप्लाइड। ये आपका जॉब होगा क्या है, कंपनी माइक्रोवेव इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग एंड रिसर्च, रिक्वायरमेंट 2017, ओके। बोथ फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे वैकेंसीज क्या क्या वैकेंसीज है मैं बता दे रहा हूँ। यहाँ पे वैकेंसीज है गाइस, 20 वैकेंसीज इन समी रिक्वायरमेंट, ठीक है। मतलब क्या है ये, अभी मैंने बोला था ना आप लोग को, यहाँ पे कौन सा चीज़ के लिए, माइक्रोवेव इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर एंड रिसर्च, ओके, इसी का जॉब है। तो ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनी, यहाँ पे आपका बीटेक एंड बीई ज़रूरत पड़ेगा। लोकेशन आपका होगा मुंबई एंड वैकेंसीज आपका होगा 14। लास्ट डेट ये कल परसों तक लास्ट डेट है, तो आप लोग जल्दी से इसमें अप्लाई कर दीजिए, ठीक है, ताकि आप लोग को ये जॉब अच्छे से मिल जाए, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू गाइस।